हेलो गाइस, वेलकम बैक माय यूट्यूब चैनल लवर्स। आज मैं आप लोगों को बताने जा रहा हूँ फिल्मोरा 9 में टेक्स्ट के अंदर वीडियो चलाने का तरीका। टेक्स्ट क्रेडिट में जाएंगे फर्स्ट। इधर से इसको ड्रैग कर लेंगे। फिर इसको कितना चाहिए उतना इसको डबल क्लिक करेंगे। एडवांस में जाएंगे। अगर आपको इधर चाहिए 2 लेयर तो ठीक है, अगर एक चाहिए तो फिर एक भी ले सकते हैं। जो नहीं चाहिए उसको आप डिलीट भी कर सकते हैं यहाँ से। ये है डिलीट। अभी जो ये लेयर बचे वाला है इसको अपन जूम कर लेंगे। कितना चाहिए उतने हिसाब से। इसका फ़ॉन्ट इधर से आप चेंज कर सकते हो। इसको रिसाइज कर लेंगे। फिर इधर आपका जैसा कि मैं मेरा चैनल का नाम लिख देता हूँ। एक ध्यान रखिएगा, जो लेटर है लेटर का कलर वाइट होना चाहिए इस तरह। ठीक है, फिर इसे हम ओके कर लेंगे इधर से। ओके, देखो कलर वाइट है। इधर से ओके कर लेंगे। ये ऑन है। ऑटो रिपील को ऑफ करना चाहिए। ठीक है, अभी ये ऑफ हो गया। फिर उसके बाद में ये लेयर को हम इधर से डिलीट कर देंगे। अब इसको चला के देखते हैं। अभी इसको हम एक्सपोर्ट करते हैं। अब सेटिंग में जाके इधर से बेस्ट, बेटर, गुड कोई भी क्वालिटी ले सकते हैं। मैं तो फिलहाल बेस्ट क्वालिटी ले लूँगा। एक्सपोर्ट हो गया। टारगेट पे क्लिक करेंगे। सी यूजर्स मैं इसमें सेव करके रखा। ठीक है, उधर से उठा लेंगे इसको। अभी इसको इधर से ये लेयर को इधर से डिलीट कर देंगे। अभी मीडिया में जाएंगे। एक्सपोर्ट किया था वो इधर आ गया। ठीक है, अभी बैकग्राउंड में जो चलाने का है वो वीडियो को हम इंपोर्ट कर लेंगे। इसको ड्रैग करके पहले लेयर पर रखेंगे इसको। फिर जो लेटर हमने बनाया ना वो लेटर को हम इधर से उठा लेंगे। ओके, ओपन आ गया। इसको ड्रैग करके इसके नीचे में लगा देंगे। ठीक है, फिर उसको चला के देखेंगे। देखो, सिलेक्ट करेंगे, ग्रीन स्क्रीन में जाएंगे, मार्क करेंगे, इधर से प्ले करेंगे। अभी इसको लेटर के ऊपर लेके जाएंगे माउस को। ये जो दिख रहा पेंसिल, इसके ऊपर क्लिक कर देंगे। हो गया 100%। ओके, शैडो में जाएंगे। इसको अप्लाई शैडो टू द क्लिप, इसको चेक मार्क करेंगे बॉक्स में। इसमें डिस्टेंस 0 रखेंगे इसका। फिर बॉर्डर पे जाएंगे, अप्लाई कर देंगे इसको भी। इसको दो दो बहुत हो जाएगा। चला के देख लेंगे। ओके कर देंगे इसको। अभी इधर से इसको प्ले करेंगे। ये देखिए
बेस्ट क्वालिटी, बेटर भी अच्छा है, बेस्ट भी अच्छा। मैं बेस्ट पे इसको एक्सपोर्ट कर लूँगा। ओके, ये एक्सपोर्ट हो गया। जाके देखते हैं इसको। इस तरह से टेक्स्ट के अंदर वीडियो चलाना। अगर आप लोग को ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना और लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। थैंक्स फॉर वॉचिंग।